नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनिल अनिल थे। दोस्तों आज वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों कि अमेजोन से इतना बड़ा पैकेट में कीबोर्ड रिसीव हुआ है। तो दोस्तों आज वीडियो में इस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे किस प्राइस मिलता है। दोस्तों इसकी प्राइस जो अमेजोन पे 1299 है। दोस्तों चलिए इसको अनबॉक्स करके देखते हैं कीबोर्ड किस प्रकार से मिला है, क्योंकि जो मैंने प्रोडक्ट को बाई किया उसमें ज़्यादा रेटिंग नहीं थी। तो आप इसको चलिए इसको ओपन कर देखते हैं। और अगर आपको प्लीज़ शॉपिंग को लेकर वीडियो अगर आपको देखना पसंद है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे, पता है कोई भी लुटा देगा अपने टेलीग्राम पर मैं अपडेट दे देता हूँ। दोस्तों चलिए सबसे पहले इसको ओपन कर देते हैं किस प्राइस से मिलता है। I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. जो कि वालों देख लिए अमेजोन से इतना बड़ा पैकेट में पार्सल रिसीव हुआ है। तो सबसे पहले चलिए इसको इधर साइज करते हैं। कट करने में देखते हैं इसके अंदर से किस पास से मिलता है जो कि हमारा कीबोर्ड। तो देख लिए इतना बड़ा पैकेट में कीबोर्ड रिसीव हुआ है। इस पर देख लीजिए कीबोर्ड मिलता है जो कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देख लीजिए यहाँ पे कीबोर्ड की जैबरिन कंपनी का है। और इसको जल्दी सीरा से करते हैं इसको ओपन। और सबसे पहले एक साइड को देख लेते हैं। कुछ इसके हाईलाइट किया गया है, जून में बना है। 2599 इसकी प्राइस लिखी है, लेकिन मैंने इतना बाय नहीं किया हूँ, बहुत कम है। जो कि इसमें देखते हैं कुछ बिल वाला ही नहीं है। तो ये देख लें 1299 मैंने इसका पे किया हूँ, जो कि आप बिल देख चुके हैं। बिल में 1299 लिखा था। तो चलिए इसको करते हैं इधर साइज से ओपन और देखते हैं ये किस पास से मिलता है। तो ये हो जाओ। तो देख लीजिए सबसे पहले इसके अंदर से साइड में एक माउस मिलता है, यहाँ पे रखा हुआ था। देख लीजिए माउस को निकालते हैं बाहर, देखते हैं। देख लीजिए माउस की तो क्वालिटी अच्छी लग रही है। आपको दिया है सेलर के लिए, यहाँ पे इसको दिया करते हैं इसको ओपन। देख लीजिए इसको जैसे मैंने इसको स्वाइप अप किया, यहाँ देख लीजिए सेल लगाने दिया गया और यहाँ पे एक रिसीवर। तो इस सभी कनेक्ट करके देखेंगे। सबसे पहले इसको निकालते हैं, इसके बाद देखते हैं कीबोर्ड मिलता है। कीबोर्ड को निकालते हैं बाहर। और इसके अंदर मेन बात है कि यहाँ पे बैटरी दी नहीं गई है, तो बैटरी हमें ले आना पड़ेगा। तो मैं ला कर फिर कनेक्ट करके मैं आपको दिखाऊँगा, क्योंकि बैटरी आती है तो मैं अभी कनेक्ट कर रहा था, लेकिन बैटरी इसके अंदर दी गई नहीं है। और देख लीजिए यहाँ पे कुछ कीबोर्ड की जिस पास ही मिलती हैं, आप इसको साउंड सुन सकते हैं। मैं दिखाता हूँ, जैसे माइक को रखते हैं। जो कि भाई लोग आपने की को देख लिया। और इसके अंदर देखते हैं कुछ यहाँ पे दिया गया है, जो कि ओपन के लिए दिया हुआ है। यहाँ से इसको ओपन करते हैं और इसके अंदर देखिए यहाँ पे सेल लगाने के लिए दिया गया है। और यहाँ पे की तो कुछ हद तक है सही। और यहाँ पे देखिए इसको दिया गया, इसको सकते हैं साइड में इसको दिया गया, जिससे इसको यहाँ पे रख जाएंगे, थोड़ा सा टेढ़ा हो जाएगा। फिर यहाँ से आपको टाइपिंग करने में बहुत आसानी होगी, इस बार से आप टाइपिंग कर पाएंगे। तो भैया यहाँ देख लीजिए मैंने यहाँ पे अपना लैपटॉप सब लिया दिया था इसको कनेक्ट करके चेक करने के लिए, लेकिन इसमें बैटरी दी नहीं गई। तो मैं बैटरी लाकर इसमें लगा कर फिर मैं आपको कनेक्ट करके दिखाऊंगा कि इसमें ये वर्क कर रहा है कि नहीं। जो कि भाई आप देख लीजिए इस पास हमारा कीबोर्ड पड़ता है, जिससे यहाँ मैं आ चुका हूँ लैपटॉप से कनेक्ट करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो देख लीजिए यहाँ पे कुछ पास कीबोर्ड मिलता है, जो कि मैं नीचे वीडियो शूट रहा हूँ, इसलिए थोड़ा वीडियो क्वालिटी डाउन है। यहाँ पे दो सेल लगते हैं। और यहाँ देख लिए जो घड़ी में आती है जो बड़ी सेल, वो सेल लगता है जो कि। और यहाँ देख लिए रिसीवर दिया गया। तो मैं रिसीवर को जल्दी से मैं अपने लैपटॉप में कनेक्ट करता हूँ। कनेक्ट करना मैं जल्दी से मैं आपको दिखाता हूँ कि वीडियो में कैसे चलेगा। तो दोस्तों मैंने लगा दिया। फिर यहाँ से माउस में देख लीजिए एक बटन दिया गया है, जो कि आपको ऑन ऑफ करने के लिए। देख लिए मैंने ऑन किया, यहाँ देखिए लाइट ब्लिंक हो गया। और दोस्तों जो कि कीबोर्ड है, कीबोर्ड में कुछ भी नहीं दिया गया है। इसलिए माउस से काम करने लगा यहाँ पे और काम कर रहा है। यहाँ देख लिए कीबोर्ड दिया है, कीबोर्ड ऑटोमेटिक देख लिए कनेक्ट हुआ, जिसमें कंट्रोल आर किया, कंट्रोल है यहाँ से आर सिलेक्ट हुआ। यहाँ पे टेक्स्ट डिलीट हो जा रहे हैं और यहाँ पे लिखा भी रहा है। देखिए यहाँ पे कुछ इस पास इसमें कीबोर्ड मिलता है, जो कि कीबोर्ड यहाँ पे पूरा 100% वर्क कर रहा है। देख लो यहाँ से माउस भी काम कर रहा है। थोड़ा मैं वीडियो में देख कर मैं चला नहीं पा रहा हूँ। और यहाँ से कैमरा क्वालिटी भी डाउन हो चुकी है। दोस्तों ये कुछ वीडियो में दिखाना था कि इस पास से कीबोर्ड काम करता है। उसकी की तो थोड़ा अच्छी आवाज़ अच्छी नहीं आती, लेकिन की प्रेस करने पर रिस्पॉन्स कर रहा है। दोस्तों ये अच्छा कीबोर्ड है, अच्छा